हेलो किड्स, आज हम मिलने वाले हैं अमेजिंग बर्ड से। रेडी हो? लेट्स गो। ये देखो बच्चों, ये है स्पैरो। स्पैरो को हिंदी में गौरैया कहते हैं। छोटी सी क्यूट सी चिड़िया हर जगह मिलती है। ये हल्की सी चुप चुप की आवाज़ करती है। ये देखो बच्चों, ये है ईगल। ईगल को हिंदी में गरुड़ कहते हैं। बहुत तेज़ और पावरफुल बर्ड, ये आसमान में बहुत ऊपर तक उड़ सकता है। ये देखो बच्चों, ये है डक। डक को हिंदी में बत्तख कहते हैं। पानी में तैरती है और क्वैक क्वैक बोलती है। अपनी छोटी चोंच से ये खाना चुगती है। ये देखो बच्चों, ये है पीजन। पीजन को हिंदी में कहते हैं कबूतर। शहरों में सबसे ज़्यादा मिलता है। ये घर वापस ढूंढने में एक्सपर्ट है। ये देखो बच्चों, ये क्या है? ये है पैरोट। पैरोट को कहते हैं तोता। हरा रंग और लाल चोंच उसकी पहचान होती है। ये बोलना सीख सकती है। ये देखो बच्चों, ये है आउल। आउल को कहते हैं उल्लू। रात को ज़्यादा एक्टिव रहता है। बड़ी गोल आंखों से सब कुछ देख सकता है। ये देखो बच्चों, ये है रोस्टर। रोस्टर को हिंदी में मुर्गा कहते हैं। सुबह कुकरू को बोलकर सबको जगाता है। इसके सिर पर लाल कलगी होती है। ये देखो बच्चों, ये है hen। hen को हिंदी में मुर्गी कहते हैं। ये अंडा देती है और बच्चों को ध्यान रखना इसे बहुत पसंद है। ये देखो बच्चों, ये है स्वान। स्वान को हिंदी में हंस कहते हैं। सफ़ेद और सुंदर लंबी गर्दन वाला बर्ड है ये पानी पर ग्लाइड करता हुआ दिखता है। ये देखो बच्चों, ये है पेंगुइन। पेंगुइन को हिंदी में पेंगुइन ही कहते हैं। ये उड़ नहीं सकता, बर्फ पर हिलते डुलते चलना इसकी स्टाइल है। ये फ्लैमिंगो। फ्लैंगो मतलब फ्लैमिंगो। गुलाबी रंग और लंबे पैर इसकी पहचान है। अक्सर एक पैर पर खड़ा दिखता है ये है टर्की। टर्की में सोता है टर्की। बड़ा और फ्लिपी बॉडी वाला बर्ड है ये। थैंक्सगिविंग का फेमस बर्ड है। ये है पीकॉक मतलब मोर। भारत का नेशनल बर्ड है और बारिश में रंग बिरंगा डांस करता है। ये है डव मतलब फाख्ता। शांति का सिंबल माना जाता है। नॉर्मल और हल्का उड़ान कर सकता है। ये देखो बच्चों, ये है मैकाओ मतलब मैकाओ। बहुत कलरफुल और जंगल का स्टार बर्ड है। ये जोर से चीखने वाली आवाज निकालता है। वाओ, कितने अमेजिंग बर्ड्स थे। अगर पसंद आया हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।